गुड मॉर्निंग दोस्तों, देख सकते हैं आज सुबह बारिश हुआ है। इसमें हम धनिया का दाना डाले हुए थे, देख लीजिए कितना पानी भर गया है। और यहाँ पे हम साग लगाए थे, पालक साग। आप देख सकते हैं छोटा छोटा पौधा इसमें निकल रहा है पालक का, लेकिन देखिए बारिश का कहर, हालत देखिए कैसा कर दिया है पूरा पौधा। अब पता नहीं, देखते हैं इसके बाद मेरा पौधा किस तरीके से रहता है।